नमस्कार दोस्तों। इधर डीडी भारती और दूरदर्शन पर रामायण और महाभारत सीरियल चलाया जा रहा था। महाभारत देखने के बाद मन में कुछ विचार भाव उमड़े। मैंने उसे कविता के रूप में लिखने का प्रयास किया, जिसका शीर्षक मैंने महाभारत युद्ध का उत्तरदायी दिया है। इस कविता को मैंने 24 मई 2020 को पूरा कर दिया था। तो लीजिए, पेश है मेरी नई कविता महाभारत युद्ध का उत्तरदायी। था महाविनाश प्रसुप्त बीज, था महाविनाश प्रसुप्त बीज धृतराष्ट्र तुम्हारे अंधेपन में, और बीज पा गई उर्वरता, और बीज पा गई उर्वरता भीष्म तुम्हारे भीषण प्रण में। बीज हुई पलवित पुष्पित, बीज हुई पलवित पुष्पित कपटी शकुनी के हाथों में, धर्म मौन चुप साध खड़ा था सज्जंद्र की सारी बातों में। जब महावीर रक्षक बन बैठे पाप पूर्ण फुलवारी की, जब महावीर रक्षक बन बैठे पाप पूर्ण फुलवारी के, दुर्योधन तब क्यों ना ऐठे अपने कोस के आरी पे। बाल्यकाल में घृणा की शिक्षा, बाल्यकाल में घृणा की शिक्षा जो नित्य पा रहा मामा से, वह तो वस्त्र हरेगा ही द्रुपद सुता सी भामा की। जब अमरवीर के शीश झुके हों नारी अत्याचारों पर, जब अमरवीर के शीश झुके हों नारी अत्याचारों पर, तब ऐसे शीश कटेंगे ही धर्म के द्रुत जयकारों पर। सत्तासीन महामानव जब अधर्म को प्रश्रय देता है, सत्तासीन महामानव जब अधर्म को प्रश्रय देता है, विकास अवरुद्ध होता है तब वह स्वयं शवों पे सोता है। जहाँ नारी हरण कर भीष्म ने निज भाई को जा सौंपा, जहाँ नारी हरण कर भीष्म ने निज भाई को जा सौंपा, कहीं बन श्रेष्ठ ब्रह्मचारी पिता को धीवर सुता सौंपा। कहीं धृतराष्ट्र से अंधे से ब्याहा बल से एक नारी, कहीं पर त्याग कर डाला अपहृत अंबासी सुकुमारी। बिना चिंतन की प्रतिज्ञा ने ऐसा व्यूह रच डाला, बिना चिंतन की प्रतिज्ञा ने ऐसा व्यूह रच डाला, परे थे बाण शैया पर हृदय में थी करुण ज्वाला। जिनके वेगवानों से दिशाएं थर थराती थी, हवाएं कप कपाती थी, कि जिनके जय के घोषों से वही निसहाय घायल है। खुले अंबर की छाया में धसे हैं सैकड़ों अंकुश, त्रिपथ का सुत की काया में। जिन्हें अंगुली पकड़कर भीष्म ने चलना सिखाया था, जिन्हें उंगली पकड़कर भीष्म ने चलना सिखाया था, उन्हीं वीरों की चिताग्नि पर सुखद अनुभव जलाया था। वे जिनकी बाल लीला पर सदा करते आलिंगन थे, वे जिनकी बाल लीला पर सदा करते आलिंगन थे, उसी के धर्मयुक्त सर ने अधर्मी धर सजाया है। कि जिनके धूल चरणों के लगाकर धन्य होना था, कि जिनके धूल चरणों के लगाकर धन्य होना था, उन्हीं का वध कर रण में जन्म भर पाप ढोना था। सृजन के बीज से निकला, सृजन के बीज से निकला महाविनाश का पौधा, कि जिसके पुष्प कौरव थे और जिसके फल पतित योधा। हवन की यज्ञ वेदी से जो इस धरती पे आई थी, हवन की यज्ञ वेदी से जो इस धरती पे आई थी, उसी के चीर हरने तक सभा में मौन छाई थी। सुयोधन जांघ पीटा था, दुशासन वस्त्र खींचा था, तभी चुपके से मोहन ने सखा की लाज रक्षा की। सहन शक्ति की सीमा से, सहन शक्ति की सीमा से परे पांडव ने युद्ध टाला, विवश हो काल ने तब तो विनाशक युद्ध कर डाला। जहाँ पर धर्म की धुरी, जहाँ पर धर्म की धुरी सुदर्शन चक्रधारी हो, वहाँ शांति न हो पाए, थी कैसी उनकी मजबूरी। समय ने लेख लिखा था प्रलय के काले पन्नों पर, सहस्रों नृत्य मृत्यु थी, रणभूमि रक्त प्यासी थी। शवों के ढेर पसरे थे, नदी आंसू के आ निकले, शवों के ढेर पसरे थे, नदी आंसू के आ निकले। अगणित माता की आंखों में, अगणित माता की आंखों में दिवस अब पूर्ण काले थे। स्वपुत्रों की भी मृत्यु तक, स्वपुत्रों की भी मृत्यु तक कपट तुमने नहीं छोड़ा, लगाकर भीम को सीने पुतला लौह का तोड़ा। जन्म से नेत्र खोने में नहीं है दोष कोई भी,
जन्म से नेत्र कोने में, नहीं है दोष कोई भी, सदा अन्याय पर चुप थे, सो गांधारी सबों पे रोई थी। पराजित हो धनंजय से कभी पुत्रों को ना टोका, पराजित हो धनंजय से कभी पुत्रों को ना टोका, समझकर कृष्ण को भगवन कि तुमने युद्ध ना रोका, सदा षड्यंत्र आरी से तुम मूल्यों को गिराते थे, सदा षड्यंत्र आरी से तुम मूल्यों को गिराते थे कि अपने पुत्र को उनकी नहीं सीमा बताते थे। अगर कृतज्ञ होने का कभी भी पाठ सिखलाता, शोधन प्राण के बदले तो उनका राज्य लौटाता। नरन में सैकड़ों कुलदीप समय से पूर्व बुझ पाते, नरन में सैकड़ों कुलदीप समय से पूर्व बुझ पाते, नहीं पुत्रों को खोकर तू कभी जीवन में पछताते। सुना था संजय के मुख से अक्षरशः कृष्ण गीता ज्ञान, सुना था संजय के मुख से अक्षरशः कृष्ण गीता ज्ञान, परंतु तुम नहीं सुधरे, नहीं त्यागा तेरा अभिमान। जगत के हेतु और विध्वंस के कारण मुरारी हैं, जगत के हेतु और विध्वंस के कारण मुरारी हैं, सब कुछ ज्ञात होने पर भी मति तुमने क्यों मारी थी। महाभारत युद्ध आयोजन के अंबिका सुत तुम ही करता हो, कि लाखों वीर सैनिक के पिता पुत्र प्राण हरता हो। रची है व्यास ने गीता कि जिसका पाठ फलदायी, रची है व्यास ने गीता कि जिसका पाठ फलदायी, उसी का सार कहता है तुम ही हो युद्ध के दाई, उसी का सार कहता है तुम ही हो युद्ध के दाई। बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबों से विनम्र अनुरोध है कि मेरी इस कविता को लाइक करें, कमेंट करें और मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।